हेलो दोस्तों, सर्दी आ गई है और साथ में जुकाम और खांसी भी। लेकिन कैसे पता चलेगा कि ये सिर्फ जुकाम है या कुछ और गंभीर जैसे ब्रोंकाइटिस? चलो इसे समझते हैं। तो ब्रोंकाइटिस क्या होता है? आपके फेफड़ों में छोटी छोटी नलियां होती हैं जिन्हें ब्रोंकियल ट्यूब्स कहते हैं। जब ये नलियां सूज जाती हैं और जलन होने लगती है तो आपको ब्रोंकाइटिस हो जाता है। इस सूजन से बलगम ज्यादा बनने लगता है जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाता है। अब लक्षणों की बात करते हैं। अगर आपको जुकाम है तो आपको नाक बहना, छींकें आना और शायद गले में खराश भी होगी। लेकिन ब्रोंकाइटिस ये अलग ही कहानी है। आपको लगातार खांसी रहेगी जो कई दिनों तक चलेगी और अक्सर बलगम भी आएगा। दूसरे लक्षणों में सरदर्द, सांस लेते समय घरघराहट की आवाज और गहरी सांस लेने में तकलीफ शामिल है। ये कैसे होता है? ब्रोंकाइटिस वायरस से हो सकता है, वही वायरस जो आपको साधारण जुकाम देते हैं। लेकिन ये बैक्टीरिया से भी हो सकता है या फिर धुएं या प्रदूषण जैसी चीजों से भी। तो अगर आपको लगता है कि आपको ब्रोंकाइटिस है तो आपको क्या करना चाहिए? सबसे जरूरी है आराम। खूब सारे तरल पदार्थ पिएं ताकि आप हाइड्रेटेड रहें और बलगम पतला हो। दवाइयां भी मदद कर सकती हैं, लेकिन याद रखें अगर लक्षण बने रहें तो डॉक्टर को दिखाना सबसे अच्छा रहेगा। अगर ये बैक्टीरिया की वजह से है तो वो आपको एंटीबायोटिक देंगे या फिर दूसरी दवाइयां ताकि आपको सांस लेने में आसानी हो। संक्षेप में, जुकाम और ब्रोंकाइटिस में कुछ समानताएं हैं, लेकिन ब्रोंकाइटिस ज्यादा गंभीर और लंबे समय तक चलने वाला होता है। अंतर जानने से आपको सही इलाज मिल सकता है और आप जल्दी ठीक हो सकते हैं।